अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपको सिखाएंगे फ्रंट बैक की कटिंग। फ्रंट बैक की कटिंग कैसे की जाती है। यहाँ नाप आपको दे दिया गया है। 42 इंच लंबाई है इसकी, 17 इंच तीरा है, 14 इंच गला है। और जो हाले का निशान हम लगाएंगे, 14 इंच गला है तो इसका 2 इंच हाले का निशान लगाएंगे हम। अगर 15 होगा या 16 होगा उसका थोड़ा सा बढ़ा देंगे, आधा इंच 2 सूत्र। 17 इंच तीरा है और 2 सूत्र कम करके यहाँ से तीरे का निशान लगाएंगे हम। ऊपर से 2.5 इंच डाउनिंग और नीचे से कंधे का निशान लगाएंगे बहुत आसान तरीके से। 8.5 कंधा है और 8.5 के हिसाब से निशान लगा लेंगे। और यहाँ से कमर का निशान लगाएंगे, यहाँ से तीरे की बैक का निशान लगा के हम सीधे कर लेंगे सारे। ये निशान सीधे कर लेते हैं। बहुत ही आसान तरीके से आपको कटिंग सिखाई जाएगी। फ्रंट बैक के मतलब कटिंग है हमारी आज। यहाँ घेरे का निशान लगा लेंगे, 20 इंच घेरा है, आधा इंच मार्जिन छोड़ के लगाएंगे निशान। 21 इंच नीचे से लगाएंगे। यहाँ पे इसको शेप दे देंगे प्यारी सी। शेप वाले जो कस्टमर कहें शेप देनी है उनको शेप देनी है। यहाँ से निशान लगा देंगे। यहाँ से लंबाई का निशान लगाएंगे हम। 42 इंच लंबाई है, 2 इंच मार्जिन छोड़ के लगाएंगे। यहाँ 2 इंच निशान लगा लिया हमने। निशान हमारे मुकम्मल हो चुके हैं। अब हम इसे करेंगे कटिंग। अब हम इसे अच्छी सी कटिंग करेंगे, प्यारी सी, बहुत ही सफाई से। और कटिंग करने से पहले भाइयों आपको गुजारिश है, आप जब भी कटिंग करें आपका औजार बेहतर होना चाहिए। आपकी जो कैंची है ना वो बेहतर होनी चाहिए। कैंची लगी होनी चाहिए आपकी, अच्छी होनी चाहिए कैंची। कटिंग करने में मज़ा तब आता है, सिलाई करने में भी मज़ा आएगा, कटाई करने में भी मज़ा आएगा। तो औजार आपका बेहतर नहीं है ना तो फिर कटाई में ना मज़ा आएगा ना सिलाई में मज़ा आएगा। काफ़ी दर्जी भाई मैंने देखे हैं, अपने एरिया में देखे हैं, अपने दोस्त देखे हैं ऐसे, उनकी कैंची नहीं ठीक होती, कैंची लगवाई नहीं होती उन्होंने। जब औजार ही नहीं अच्छा होगा भाई तो काम कैसे अच्छा होगा। ये देखिए बहुत प्यारी गुलाई दे दी हमने। यहाँ से हम 1.25 इंच निशान लगाएंगे तीरे का, आधा इंच मार्जिन छोड़ के। अगर प्लेटें डालनी है तो आधा इंच एक्स्ट्रा। हमने इसको प्लेटें नहीं डालनी तो हम सिर्फ आधा इंच ही छोड़ेंगे। 1.25 इंच बैक की डाउनिंग लगाएंगे। यहाँ से कई दर्जी भाई 2 इंच 1.5 इंच लगाते हैं, 1.25 भी लगाते हैं, वो नहीं लगानी। ये जो 1.25 इंच है ये बिल्कुल बेस्ट है। ये 1.25 इंच ही लगानी, जितना मर्ज़ी हेल्दी हो या कमज़ोर हो तो आपने 1.25 इंच ही लगानी है। आपकी फिटिंग बहुत अच्छी बैठेगी, आपका बैक वाला तीरा भी नहीं उठेगा। इंशाल्लाह आप इस तरीके से कटिंग करेंगे तो आप दुआएं देंगे और मज़ीद मशवरे लेंगे मुझसे। मज़ीद कटिंग सीखेंगे, मज़ीद बाजू की कटिंग, फ्रंट बैक की कटिंग सीखेंगे आप मुझसे। बहुत ही प्यारी कटिंग है। इंशाल्लाह इस पर कटिंग करें, करके अपना सूट सिलाई करें, कस्टमर का करें, कोई इशू नहीं है। आपके कस्टमर खुश हो के जाएंगे दुकान से इंशाल्लाह। ये हमने कटिंग कर लेनी है सारी। 8.5 इसका कंधा हमने तैयार किया है। देखिए कितनी सफाई से किया है, कितनी प्यारी लुक दी है इसको। कटाई के बाद इसकी और लुक प्यारी होगी। ये सारा कटाई हमने कर लिया है। सब भाई चैनल के साथ जुड़े रहे। जट जी टेलर के नाम से हमारा चैनल है, हमें सपोर्ट करें और हमसे नए नए तरीके सीखें।
हर किस्म की कटिंग और हर किस्म की सिलाई आपको सिखाई जाएगी। वेस्ट कोट की सिलाई भी आपको सिखाई जाएगी। ये देखिए कितनी प्यारी कटिंग हो गई है। ये भाई हैं ना, ये भाई लाहौर से आए हैं जिनका हमने सूट कटाई करना है ना। इसका फ्रंट बैक काट दिए, इसके बाजू और तिरे कटिंग आपको अगली वीडियो में हम दिखाएंगे। इस भाई की वेस्ट कोट भी है, एक वेस्ट कोट की कटिंग भी आपको साथ सिखाएंगे। हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। कमेंट में जिस चीज़ की समझ नहीं आई वो बताएं।